भाई अपने भारत के अंदर सिद्धू मूसेवाले को कौन पसंद नहीं करता। तो उसी का सबसे खास ट्रैक्टर नाटिका, आज उसी की 3 मॉडिफिकेशन दिखाने वाला हूँ लीजेंडरी। और लास्ट वाले ट्रैक्टर को तो सिद्धू मूसेवाले ने अपने हाथों से सजा रखा है। सो नंबर 3 पर आता है फुल हॉर्न मॉडिफिकेशन। भाई इस मॉडिफिकेशन के अंदर 4 रोटर 6 प्रेशर हॉर्न लगे हुए हैं, इसलिए इस मॉडिफिकेशन का प्राइस है 1 लाख रुपए। सो नंबर 2 पर आता है जाट भाई की ये मॉडिफिकेशन। भाई इस मॉडिफिकेशन के अंदर इतना जबरदस्त और किलर लुक आने का कारण है इसके अंदर लगे हुए एरोप्लेन टायर। लेकिन उससे पहले मैं आप पे से कभी कुछ नहीं मांगता, आज एक लाइक और एक सब्सक्राइब ही तो मांग रहा हूँ। कर दो यार, मेरा चैनल बहुत ही डाउन चल रहा है। हाँ तो नंबर 1 पर आता है लाइटिंग नाटगेरा। भाई मुझे पता है नाटगेरा के अंदर तो लाइटिंग करवाने की जरूरत भी नहीं, क्योंकि ये तो कंपनी से पहले